नमस्कार दोस्तों, होम टेलीकॉम में आपका स्वागत है। ये डबल डेकर आया था। कस्टमर का कहना है ये हैंग ऑन लोगो था और उसके बाद ये डेड हो गया। तो मैंने चेक किया और इसको रिवॉल्व किया डबल डेकर को, और ये पोर्ट जो है USB नॉट रिकॉइल का पोर्ट बना रहा है, लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। तो मैंने इसको रैम को 2 बार रिवॉल्व किया, लेकिन ये ऑन नहीं हुआ। तो मैं इसका रैम जो है एक बार चेंज करने जा रहा हूँ, और वो भी CPU को बिना उठाए, क्योंकि मैं 2 बार कर चुका हूँ। लेकिन मैंने CPU को एक ही बार उठाया था, 2 बार नहीं उठाया। और मैं दूसरी बार भी मैं रैम चेंज कर रहा हूँ, फिर भी मैं CPU को नहीं उठाऊँगा। CPU को उठाने से क्या होता है, इसके जो पैड होता है वो डैमेज होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। पैड जब डैमेज हो जाता है और फिर फ़ोन ऑन होने के चांस कम हो जाते हैं। CPU भी डैमेज होने का चांस बना रहता है। तो मैंने इसको हटा लिया है रैम को, और इसको कैसे करना है आपको मैं दिखाता हूँ। इसको क्लीन कर लेना है, जितना क्लीन कर पाओ। दोस्तों ध्यान रखो कि इसमें डबल डेकर में क्लीन करने का ही पूरा खेल है। जितना क्लीन कर पाओ, जितनी देर कर पाओ, बिल्कुल एक एक पॉइंट क्लीन होना चाहिए। उसके बाद जो है इस पे PPD लगाना है आपको। PPD को थोड़ा सुखा लेना है। अभी मैं आगे आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो है आपको रिवॉल्व करना है। ये जो बोले होती हैं, गड्ढे होते हैं, इनको कैसे भरना है। तो मैंने ये PPD ले लिया है। ये 183 डिग्री है, और मैंने कॉटन से थोड़ा इसको सुखा लिया है। तो इसको मैं इस ब्लेड की मदद से धीरे धीरे भरता हूँ। इसमें थोड़ा टाइम लगता है। मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्डिंग कर रखा है, तो आप लोग जो है आराम से जो है इसको भरें। PPD जो है बाहर ना फैले, कोशिश करें बाहर ना फैले। बस इसमें और कुछ नहीं है, बस यही एक थोड़ा सावधानी का काम है। इसीलिए इसे जो है निकाल के ही ज़्यादातर टेक्नीशियन भाई जो हैं निकाल के ही रिवॉल्व करते हैं, क्योंकि PPD बाहर फैल जाता है तो अंदर चला जाता है। तो ये ध्यान रखें, PPD जो है बाहर की तरफ ना जाए। उसको अगर थोड़ा बहुत जाता भी है तो उसको थोड़ा सावधानी से जो है साफ़ कर लें। और मैं कॉटन से जो है अब इसके PPD को साफ़ करूँगा, तो इसमें थोड़ा सा जो है थिनर ले लेता हूँ, और इसको अंदर की तरफ जो है आपको साफ़ करना है। CPU पे बाहर की तरफ करोगे तो बाहर की तरफ PPD ज़्यादा फैलेगा। अंदर की तरफ साफ़ करना है आपको चारों तरफ से, ठीक है। और बाहर जो मतलब बाहर जो PPD फैल गया थोड़ा बहुत, उसको साफ़ कर देना है। फिलहाल वो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करेगा, थोड़ा बहुत। अब इसको जो है रिवॉल्व करने के बाद अच्छी तरीके से जो है साफ़ कर लेना है, और बॉल भी देख लेनी है कोई उठ ही ना रहे। उसके बाद जो है रैम को बिठाना है। मैं यहाँ पे दूसरी रैम जो है लगाने जा रहा हूँ, कि मैंने क्योंकि 2 बार जो है वो रैम ट्राई कर चुका हूँ। मेरे ख्याल से वो रैम ख़राब हो चुका है, तो मैं इस पे दूसरी रैम अप्लाई करूँगा। भाइयों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और शेयर भी करें, जिससे किसी की हेल्प हो सके। क्योंकि CPU बार बार निकालने से क्या होता है, बहुत से भाई हैं जो कहते हैं अब फिर से निकालो फिर से निकालो, तो उसमें जो है बार बार हीट लगने से पैड डैमेज हो जाता है। वीडियो बनाने का यही मकसद था कि किसी कस्टमर का डाटा इम्पोर्टेंट था, इसीलिए मैंने जो है उसको बार बार नहीं निकाला CPU को। मैं ऐसे कई सारे सेट बना चुका हूँ, तो मैंने सोचा एक वीडियो भी बना देता हूँ। फिलहाल मुझे टाइम नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी मैं शॉप पे ही वीडियो बना रहा हूँ, तो काफ़ी नॉइस भी आ रहा होगा।
उसके लिए सॉरी। इसको साफ कर लेना है, थोड़ा इतना साफ कर लेना है कि जो पीपीडी नहीं, जो फ्लेक्स मैंने यूज किया है वो थोड़ा अलग टाइप का था। मेरे पास फ्लेक्स ख़त्म हो गया था, तो ये बाबा टूल का था। तो इसको सही से साफ कर लेना है, जो फ्लेक्स है केवल गड्ढों में ही रहे, बाकी साफ कर देना है बिल्कुल ही। और इस पे जो है रेम लगा के फिक्स कर देना है। मैंने साफ कर लिया है पीपीडी को। अब ओनली जो है इसके जो गड्ढे हैं उसी में जो है पीपीडी भरा है, बाकी कहीं नहीं है। अब रेम को आपको सही से बिठा देना है, और जो भी हीट आप रखते हो अपने हिसाब से, मैं तो 300 280 रखता हूँ। वो टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर के हिसाब से जो है वो करना पड़ता है। अब मैं इसको जो है हीट करके फिक्स करता हूँ, फिर चेक करता हूँ क्या हुआ। इसमें जो पास में जो आईसी लगी हुई है, ये एलसीडी की आईसी है। इसमें कभी कभी प्रॉब्लम आ जाती है, मेरे साथ भी हुआ था इसी सेट में, तो वो रिवॉल्व करना पड़ा था। सेट ऑन हो गया था लेकिन डिस्प्ले में कुछ नहीं आ रहा था, तो मैंने फिर उसको रिवॉल्व करना पड़ा था। तो आप लोगों को अगर ये प्रॉब्लम आए तो आप जो है ये पास की जो छोटी सी आईसी लगी है कोयल के पास, उसको रिवॉल्व कर दें तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब मैंने फिक्स कर लिया है, उसको ठंडा किया और मैंने आईसी को भी रिवॉल्व किया। आईसी को भी रिवॉल्व करना पड़ा, जो छोटी सी आईसी लगी है। फिर मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। फ़ोन ऑन हो गया था लेकिन एलसीडी नहीं आ रही थी, तो मुझे वो आईसी जो है रिवॉल्व करनी पड़ी। अब मैं आपको चेक कराता हूँ। वीडियो बहुत ही लंबा हो गया था, तो मैंने इसको थोड़ा कट भी किया है, कहीं कहीं पे फास्ट फॉरवर्डिंग किया है, कट नहीं किया ज़्यादा, क्योंकि कम से कम इतने प्रोसेस में 30 से 40 मिनट लग जाते हैं। ये चार्जिंग लोगो चल रहा है, इसका मतलब सेट ऑन होगा। अगर स्टक रहता है तो ऑन नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे भी भेजें। पूरा ऑन करके दिखाता हूँ मैं। ये देखो, थोड़ा लाइट बढ़ाता हूँ, 1 मिनट। ये देखो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।